हेलो फ्रेंड, नमस्ते। आप सब कैसे हैं? आशा करती हूँ आप सब कोई अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। चलिए आज नो सिंगिंग चैलेंज वीडियो बना रही हूँ। नो सिंगिंग ब्लॉगिंग चैलेंज वीडियो पार्ट 4 बना रही हूँ। बहुत दिनों के बाद रिक्वेस्ट की थी कितनी, बहुत दिनों के बाद मैं बना रही हूँ। देखिए सर्दी आई है तो बना रही हूँ। सर्दी में मतलब ऐसे सर्दी आई है इसलिए बना रही हूँ। आप लोग देखते रहिए लास्ट तक, सपोर्ट कीजिए फ्रेंड। ऐसे ही सपोर्ट कीजिए, क्या आप सबका प्यार वगैरह देते रहेगा ढेर सारा। आप सब चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। देखिए नो शेड्यूल चैलेंज वीडियो। चलिए देखिएगा बना
देखते रहिए इतना कि मैं ज़्यादा लंबा बोले इसीलिए देखिए प्रयत्न निकल पाई। देखिए आपको वीडियो कैसे लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा, लास्ट तक सपोर्ट कीजिएगा। बाय बाय, फिर रखती हूँ। चलिए देखते रहिए।